अगर आपके फ़ोन की साउंड कम हो गई है तो साउंड कम क्यों हो जाती है। देखिए, अगर आपका फ़ोन 6 महीना, साल भर या 2 साल पुराना हो गया है तो आपके फ़ोन की साउंड कम हो जाती है, तो उसे आप घर पर ही ठीक कर सकते हैं एकदम आसान तरीके से। आपको कहीं भी नहीं जाना है, किसी भी मार्केट में किसी भी मिस्त्री के पास नहीं जाना है, कहीं भी एक भी रुपया खर्च नहीं करना है। आप घर पर ही एकदम आसान तरीके से किसी भी फ़ोन की साउंड एकदम नए के जैसे बना सकते हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपके घर में ऐसा एक स्क्रू ड्राइवर है तो उसे ले लेना है। अगर नहीं है तो ये मार्केट में 10 से 20-30 रुपए का मिल जाता है, इसे ले लेना है। और क्या करना है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, आपको अपना साउंड क्वालिटी एकदम नए के जैसे यहाँ पर सुनाई देगा। और बहुत सारा ऐसे लोग गलती क्या करते हैं कि अपने फ़ोन में बहुत सारा एप्लीकेशन का यूज करते हैं, साउंड बढ़ाने के लिए बूस्टर का यूज करते हैं। उससे क्या होता है कि आपका साउंड तो बढ़ेगा मगर आपकी जो साउंड की क्वालिटी है वो अच्छा नहीं रहेगी। आपका साउंड क्वालिटी एकदम फट जाएगी, बेकार सी लगेगी। तो आपको अपने घर पर ही किसी भी फ़ोन की साउंड क्वालिटी कैसे बढ़ाना है, आपका फ़ोन कितना भी पुराना है, आपके जैसे नए पर साउंड देती थी वैसे एकदम आपकी साउंड देगी। तो आपको क्या करना है, अगर आपके घर में ऐसा एक पिन है तो उसे ले लेना है। अगर पिन नहीं है तो आप सुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ से इसे क्लिक करके अपने सिम और जहाँ चिप्स लगता है इसे इस तरह क्लिक करके इसे निकाल लेना है, इसे ओपन कर लेना है। और ओपन करके क्या करना है, इसे आपको यहाँ साइड में हटा देना है, रख लेना है। और इतना करने के बाद क्या करना है, इस तरह का एक स्क्रू ड्राइवर लेना है। और यहाँ पर देखिए, जहाँ पर जो जैक होता है, जहाँ पर चार्जिंग पिन लगता है, तो यहाँ से यहाँ इस तरह उठा देना है। और उठाने के बाद यहाँ पर इस तरह अपने नाखून को यहाँ पर नीचे में यहाँ पर लगा देना है। और लगाने के बाद इसे आराम से इस तरह कबार लेना है। इसका कवर जो होता है इस तरह इसे थोड़ा इस तरह इसे कबार लेना है। देखिए, ध्यान से देखिए कैसे इसे कबारना, इस तरह आराम से इसे चारों तरफ से घुमा कर इसे ओपन कर लेना है। इस तरह ओपन करने के बाद जहाँ पर आपका फिंगर लगता है, यहाँ फिंगर पर क्लिक करके इसे दबा कर इस तरह आपको इस तरह घुचना है। क्योंकि ये फिंगर क्या होता है, जब नया फ़ोन होता है तो ये फिंगर इसी में सटा होता है। तो इस तरह इस फिंगर को इस तरह रख कर इसे कबारिएगा, इसे ओपन करिएगा। देखिए, जब इस तरह आपका फ़ोन ओपन हो जाता है तो यहाँ पर देखेंगे आप, जहाँ पर आपकी साउंड के स्पीकर होता है, जहाँ पर आपकी स्पीकर लगी होती है, इस स्पीकर के सामने एक स्टिकर सटा होता है जिसका यहाँ कपड़ा सा जैसा होता है, पतला सा ब्लैक सा, इस पर सटा होता है जहाँ पर आपकी स्पीकर लगी होती है। तो उसमें क्या होता है, पुराना फ़ोन होने के चलते उस पर कचरा और गंदगी जम जाती है, जिसके चलते आपकी जो अंदर की साउंड क्वालिटी हो अच्छी नहीं आती है, बाहर नहीं फेंक पाती है। तो क्या करना है, इसको यहाँ से कबार लेना है। कबार कर इसे ब्रश से अच्छी तरह पानी के साथ इसे साफ़ कर देना है। जो पट्टी काला सा ब्लैक सा होता है इसे कबार लेना है और फ़ोन के किनारे साइड में रख देना है और उसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। और साफ़ करने के बाद फिर यहाँ पर उसे ले आकर चिपका देना है। या तो आप यहाँ पर ये जैसा मैंने बताया पिन है, तो यहाँ पर जो पतला सा पट्टी होता है उस पट्टी में इस तरह महीन से आपको छेदा कर देना है, आराम से छेदा कर देना है। जब छेदा आप कर देंगे या साफ़ कर देंगे तो वो जो अंदर का साउंड क्वालिटी होता है आपकी बाहर की तरफ आएगी। और जो पुराने पर साउंड क्वालिटी आपकी बेकार सी दे रही थी वो आपके एकदम नए जैसे देने लगेगी। तो आप घर पर ही इसी तरह किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन का साउंड क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। और क्या होता है कभी कभी कि यहाँ पर भी जो साउंड क्वालिटी है थोड़ा दब जाता है। सेम प्रॉब्लम उसी में भी यही होता है कि यहाँ पर कचरा जम जाता है। 6 महीना, साल भर, 2 साल पुराना होने से हमारी मोबाइल में यहाँ पर कचरा हो जाता है, जिसके चलते अंदर का जो साउंड क्वालिटी होता है वहाँ बाहर नहीं फेंक पाता है। तो इसी तरह किसी भी फ़ोन की आप साउंड क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। अगर भाई ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर इसी तरह का वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। और कमेंट सेक्शन में अपना राय देना मत भूलिएगा। आप कमेंट सेक्शन में कुछ भी राय दे सकते हैं। तो चलिए, आज के लिए इतना ही, फिर किसी अगले टॉपिक में मिलेंगे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।